रात को सोते समय जिन व्यक्ति को खर्राटे आते हैं उनको 3 स्टेप फॉलो करना है। फर्स्ट, एक तो उनको पिलो का इस्तेमाल नहीं करना है। सेकंड, उनको कभी सीधे नहीं सोना है, साइड से सोना है। और तीसरा, सप्ताह में आप क्या कर सकते हैं, बादाम के तेल की 2 बूंदें अपनी नाक में डालिए। और इस तरीके से जब हम 3 स्टेप को फॉलो करेंगे तो 70% हम इस समस्या का निवारण कर सकते हैं। राधे।